हाय दोस्तों, मोबाइल सर्च पे आपको स्वागत है। इसका जो मोबाइल है माइक्रो इसका ऑडियो साउंड प्रॉब्लम है। इसको देखते हैं क्या होता है। দোকান খোলালে লোক আসে, দোকান না খোলালে सब कुछ भरा मोबाइल ना थी। इसका जो लाइनिंग है कटा हुआ है, इसलिए हम देखते हैं। ये लाइनिंग कटा हुआ है। इसका वाटर डैमेज भी है। इसको वॉश करके अच्छा करके देंगे, नहीं तो बाद में दिक्कत आ जाएगा। इसको मीटर से देखेंगे। बीच बाजार पे लगा के साउंड आता है या नहीं। ये इसका ठीक है। इसका लाइनिंग कटा हुआ है। आप लोग भी देखेगा, इसका लाइनिंग ज़्यादातर कटा हुआ रहता है।
ठीक है दोस्तों, सुन सकते हैं आप। आपका वो वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब बेल आइकन को ऑल कर देना है। ठीक है दोस्तों, धन्यवाद, थैंक यू।